आज की मेरी टिप अक्सर हम लोग ऐसा करते हैं कि मसाले डब्बियों को फुल भर देते हैं मसालों से और जब इसमें चम्मच रखने की बारी आती है तो हम इसमें चम्मच नहीं रख सकते। लाख अपनी कोशिश के बावजूद भी इसके अंदर जब चम्मच रखने की कोशिश करते हैं तो नहीं जाता। सबसे आसान टिप है, चम्मच को हम इस तरीके से उल्टे साइड से अंदर की तरफ पुश करेंगे और मसाले में आसानी से चम्मच चला जाएगा। तो ये सबसे आसान सी टिप है और इससे कैप भी बंद हो जाएगा आराम से डिबिया का। और आज की मेरी वाली टिप आप लोगों को कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिएगा।